أما بعد إن أحسن الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العظيم لائق احترام بھائیو دوستو بزرگو عزیزو ساتھیو میری معززات مستورات ماؤں اور بہنوں اللہ رب العالمین کا احسان عظیم ہے کہ اس رب کائنات خالق کائنات نے رسول معظم سرتاج الرسل خاتم النبیین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس بھٹکتی ہوئی گمراہیوں میں اٹی ہوئی اور شرک کی دلدل میں پھنسی ہوئی قوم کو راہ ہدایت دکھانے کے لیے رسول معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کے بھیجا ہے، ورنہ انسانیت اس وقت اسفل سافلین تک پہنچ چکی تھی، کردار و عمل کے لحاظ سے وہ اس قابل تھی کہ وہ اسفل سافلین کی حقدار ٹھہرتی اور حقوق اللہ سے نا آشنا تھے، حقوق العباد کا کوئی علم نہیں تھا، جہالت نے فہم و بصیرت اور دماغ کے کھڑکیوں کو ظلم کی تاریکیوں کے ساتھ پردے ڈال کر اوجھل کر دیا تھا، یہ کیفیت تھی۔ اور پھر انسان کو اللہ رب العالمین نے جو اشرف المخلوقات کا منصب سونپا ہے اور اس عظیم مرتبے پر فائز کیا ہے اور مسجود ملائکہ بنایا ہے، فرشتوں سے سجدہ کروایا ہے، یہ سارا کچھ کروانے کے بعد انسان پھر بھی اپنے مقصد حیات سے نا آشنا تھا، اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ مجھے پیدا کس لیے کیا گیا ہے۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آ کر اس بھٹکی ہوئی قوم کو راہ ہدایت دکھایا ہے، صراط مستقیم سے آشنا کیا ہے اور وہ راستہ دکھایا ہے جو راستہ جنت کی طرف جاتا ہے۔ اور پھر یہی نہیں، احترام آدمیت، تکریم انسانیت کا صحیح طور پر شعور دیا تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا۔ اور پھر انسان کو تحت الثرا سے اٹھا کر اوج ثریا تک پہنچایا، یہ احسان اس امت پہ کیا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور اس کو اس کا کھویا ہوا منصب جو اللہ تعالیٰ نے خلیفۃ الارض، خلیفۃ اللہ علی الارض کا اس کو ٹائٹل دیا ہے، انسان اس کو بھول چکا تھا، اسے یاد دلایا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ انسان تیرا عہدہ، تیرا لقب، تیرا منصب، تیرا ٹائٹل اصل میں یہ تھا۔ اور پھر یہی پہ بس نہیں، اللہ رب العالمین کا محبوب تر بندہ بنانے کے لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دن رات ایک کر دیا، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا امت پر وہ احسان ہے جسے امت کا کوئی بھی فرد ساری زندگی اسے فراموش نہیں کر سکتا۔ اور پھر انسان کو
इस महकूमियत से निकाल कर इस ग़ुलामी के तौक में जकड़े हुए इंसान को लाकर उसे आज़ादी का शऊर किसने दिया? जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। इंसानी ख्वाहिशात और मादा परस्ती, मटीरियल सोच जिसमें रूहानियत नाम की कोई चीज़ नहीं थी, ना ये पहचान थी कि अल्लाह कौन होता है या रसूलुल्लाह कौन होते हैं, ना ये पता था कि अल्लाह की मारिफत कैसे हासिल करते हैं और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत कैसे करते हैं, वो तरीका कैसे इख्तियार करते हैं, ये बताकर भी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम पर एहसान किया है। और फिर यहीं पे बस नहीं, इंसान की, मेरी, आपकी, कुल कायनात के मोमिनों के लिए एक सबक दिया, कुल्लुल मुस्लिमी अलल मुस्लिमी हरामुन, हर मुसलमान दूसरे मुसलमान पर हराम है, दमुहु व मालुहु व इर्जुहु, उसका खून हराम है, उसका माल हराम है, उसकी इज्जत हराम है। यह दरस दिया जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिन्होंने इन तमाम चीज़ों को, एक इंसान की आबरू को, इज्जत को, इस्मत को दूसरे के लिए हराम करार दिया। और फिर यहीं पे बस नहीं, रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की आमद से कबल औरतों का, खातीन का क्या हाल था, क्या कैफियत थी, मुआशरे में अबतर सूरत हाल थी, और औरतों के उस खोए हुए मुकाम को जो हकीकी मानों में जिस तालीमात से इस्लाम ने आगाह किया है वो शऊर दिया जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। मेरे मोहतरम भाइयों, उम्मत को सारी ज़िंदगी एहसानात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कभी भी पहलू तही इख्तियार नहीं करनी चाहिए। ये वो एहसान है जो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत पर है, और ये वो नबी है जिसने आकर रंग और नस्ल की बुनियाद पर, बरादरी की बुनियाद पर, कबाइल की बुनियाद पर, जो लोगों ने फासलों की हुदूद बनाई हुई थी, उसने उन सारी हुदूद को पामाल करके इन्नमल मोमिनून इख्वतुन का दरस देकर तमाम इंसानों को भाई भाई बना दिया। ये कितना बड़ा एहसान है कि वो औस और खजरज के कबाइल के, जिनकी सदियों पुरानी दुश्मनियाँ थीं, जो इस दुश्मनी की बिना पर अपने दूसरे हरीफों को कत्ल करने में ज़रा भी आर महसूस नहीं करते थे, उन तमाम को मोहब्बत में परोया जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये एहसानात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, हमारी गुफ्तगू ही आज एहसानात मुस्तफ़ा के हवाले से। और फिर मेरे मोहतरम भाइयों, इस पूरे मुआशरे में यतीमों का, ग़ुलामों का, औरतों का, नादारों का, बेवाओं का, यतीमों का, बेसहारों का, इन तमाम का ध्यान रखना और इनकी कफालत करना, इनकी ज़िम्मेदारियों का एहसास करना, ये शऊर दिया जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिही वसल्लम ने। अज़ीज़ान गिरामी, ये वो रहमतुल लिल आलमीन है, ये वो सैयदुल कौनैन है, ये सरताजुर रसूल हैं जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिही वसल्लम। आला अकदार के मालिक, तवाज़ो इनकसारी के मालिक, हिल्मो बुर्दबारी के पैकर, सिदको सफ़ा, अमानत और दयानत के पैकर, और कनाअत और सुलह सलामती के मुजस्मा जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अमन व अमान हो, खुलूस और लिल्लाहियत की बात हो, जोहद व तक्वा की बात हो, रज़ाए इलाही की बात हो, खुदा शनासी हो और फिर खुद शनासी हो, इसका जौहर भी मिलेगा तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलेगा। और बुलंद हिम्मती हो, ज़मीर की बेदारी हो, अक्ल इंसानी की आज़ादी हो,
हुदूद इलाहिया का एहतराम हो, आज़ादी राय का तसव्वुर हो, अदल व इंसाफ की बाला दस्ती हो, ये सब कुछ, ये शऊर की जितनी भी बातें हैं ये तमाम की तमाम दी हैं तो जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। मेरे मोहतरम भाइयों, कुरान करीम कहता है हल जज़ा उल इहसानी लल इहसान, नेकी का बदला सिवाय नेकी के और कुछ भी नहीं है। मेरे भाइयों, हम दुनिया के बाशिंदे हैं, इस मुआशरे के फ़र्द हैं, इस मुआशरे के फ़र्द होने के नाते हमारे ऊपर हमारे वालिदैन के भी एहसानात हैं, हमारे ऊपर हमारे रिश्तेदारों के भी एहसानात होंगे, बहन भाइयों के एहसानात होंगे, अजीज़ो अकारिब के एहसानात होंगे, हमसायों के एहसानात होंगे। अलगरस मुआशरे में रहते हुए कोई ऐसा फ़र्द कम ही होता है कि जिससे किसी इंसान ने कोई फेवर ना ली हो या उससे कोई एहसान ना लिया हो, कुछ ना कुछ हर कोई ना कोई ध्यान रखते हुए किसी ना किसी की मदद करता है, फेवर करता है, एहसान कर देता है। ये तमाम के तमाम मेरे भाइयों, ये वो मुआमलात हैं जो एक मुआशरे का और सोसाइटी का खासा हुआ करते हैं। और फिर वालिदैन का एहसान देखिए, हमारी मेरी और आपकी तमाम की पैदाइश का ज़रिया बनने वाले वालिदैन, पैदाइश के बाद हमारी ज़रूरियात का ध्यान रखना, खुराक का अहतमाम करना और मौसम के मुताबिक उस लिहाज से सहूलियात की फराहमी करना, तालीम का अहतमाम करना, ज़रूरियात ज़िंदगी की फराहमी करना, ये जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम है, जिसका शऊर इब्तिदा में आपने दिया और वालिदैन ने उस शऊर को मुस्तार करते हुए अपनी तमाम औलाद के लिए ये हक जो है वो लाजिम किया। और जो रूहानी एहसानात रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैं, हमें शिर्क और जुल्म की तरीकी से निकाल कर तौहीद और रिसालत की उस रास्ते पे चला दिया जिसे सिरात मुस्तकीम कहा जाता है, हमें हलाल और हराम का फ़र्क समझा दिया, तौहीद का मफहूम समझा दिया, शिर्क की गलास्तों और गुमराही की दलदल से हमें आशना करा दिया। ये मेरे मोहतरम भाइयों, ये वो बड़ा एहसान है जो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। और ये वो एहसान है कि जिस एहसान के हवाले से हमें बदला ये देना चाहिए। क्या बदला होना चाहिए? ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्ब इलै मिन वालिदिही व वलदिही व अन्नास अजमईन, तुम में से कोई शख्स उस वक़्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक मैं मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस शख्स के लिए, उसके वालिदैन, उसकी औलाद और तमाम लोगों से बढ़कर जब तक मैं मोहम्मद महबूब नहीं हो जाता, मोहब्बत का हक ही अदा नहीं हो सकता। हमें क्या करना है इस मोहब्बत को अमली लिहाज से क्या करना है? قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, इनकुन तुम तो हिब्बुन अल्लाह, अल्लाह की मोहब्बत चाहते हो, अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो, मुझ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा कर लो, अल्लाह ताला खुद ही तुमसे मोहब्बत करने लग जाएगा। गोया मोहब्बत का पहला मायार भी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और इताअत का पहला जीना भी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये उन एहसानात का बदला दीजिए जो रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे ऊपर एहसान किया है। और फिर मेरे भाई, अगली बात को सुनिए,
जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस उम्मत के आला तरीन इंसान हैं, सैयदुल बशर हैं, सैयदुल अंबिया हैं, सरताजुर रसूल हैं, कायनात में अफजल तरीन हैं। कोई फरिश्ता, कोई जिन, कोई इंसान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत का मुकाबला नहीं कर सकता। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आपकी ज़ात और आपकी सिफात को हर लिहाज से, फिर आपकी बात से बेपनाह मोहब्बत की जाए और उसी की ही इताअत की जाए, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दीन का तहफ्फुज़ भी किया जाए। आप कुरान को सुनिए, والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون। वो अल्लाह वो ज़ात है, अरसल रसूलहु बिलहुदा, जिसने अपने रसूल जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिदायत देकर भेजा, दीन हक देकर भेजा, लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिही, ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें तमाम बातिल मज़ाहिब पर, अदियान पर गालिब कर दें। ये मकसद था जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजने का। और मेरे मोहतरम भाइयों, जब हर शख्स इस दीन के गलबे के लिए कोशिश करेगा, हर शख्स इस दीन की तबलीग में अपना हिस्सा डालेगा, मेरे भाइयों, तब एहसानात मुस्तफ़ा का हम किसी तरह सही मानों में जवाब दे रहे होते हैं। बसूरत दीगर एहसान का बदला हम कोई एहसान से नहीं दे रहे। हमें कोई शख्स एक छोटी सी कोई चीज़ गिफ्ट करता है, हमारी कोशिश होती है कि हम इसको अच्छा गिफ्ट करें ताकि मोहब्बत बढ़े। हजरात, जिस महबूब पैगंबर ने, जिस नबी ने हमें गुमराहियों की दलदल से निकालकर तौहीद की शमा दिखाकर हमें जन्नत के रास्ते पे गामजन कर दिया, हमने उसके साथ मोहब्बत किस तरह निभाई है, हमने किस तरह वफा की है, हमने किस तरह वफाशारी की है, ये मेरे भाइयों हमें अपने आप से पूछना है, हम कितने वफादार हैं। और फिर उस नबी का एहसान देखिए, शिबास साहब खोलो थोड़ी, उस नबी का एहसान देखिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान में बयान करते हैं, वज़कुरु इज़ कुंतुम अअदान فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمتي इख्वाना, तुम उसका एहसान याद करो, इद कुंतुम अअदान, और भाई तुम तो दुश्मन थे, तुम एक दूसरे के खून के प्यासे थे। अल्लाह ताला ने जिनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बना के भेजा, आपको हादी और रहबर बना के भेजा। अल्लाह बैन कुलूबिकुम, उसने अपनी नरम मिजाजी की बदौलत, अपने अखलाक की बदौलत, इन तालीमात इलाहिया की बदौलत, अल्लाह बैन कुलूबिकुम, उसने तुम्हारे दिलों में एक दूसरे की महब्बत डाल दी। फ़ाउसबहतुम बिनिअमति ही इख्वाना, और अल्लाह की नेमत शामिल हाल हुई, तुम उसकी नेमत से भाई भाई बन गए। और फिर आगे सुनिए, وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا, तुम तो आग के घड़े के किनारे पे खड़े थे, जो तुम्हारी ईमान के हवाले से कैफियत थी, ईमान तुम्हारे अंदर नहीं था, तुम्हारे अंदर कुफर था, तुम्हारे अंदर शिर्क था, तुम्हारे अंदर ये सारी खुराफात थी, उस रब्बुल आलमीन का एहसान देखिए, उसने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुम्हारे लिए रसूल बना के भेजा, उसने तुम्हें ऐसी तालीमात दिखाई, तुम जहन्नम में गिरने वाले थे,
उसने तुम्हें हिदायत की शमा दिखाकर तुम्हें जहन्नम से हटाकर जन्नत के रास्ते पे लगा दिया, वहां से बचा लिया। तो ये कितना बड़ा मेरे भाइयों एहसान है जो उस रब्बुल आलमीन का एहसान है। और हजरात देखिए, उस खालिके कायनात ने जिनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए उम्मत पर जो एहसान किया है और इस उम्मत के मुख्तलिफ हिस्सों में ग़ुलामी के जिस तरह के बेड़ियां लोगों के पाँव में पहनाई थी, आप उस ग़ुलामी का मज़हर देखिए। क़ुरान कहता है वयक़ु अन्हुम इसरहुम वल अग़लाल अल्लती कानत अलैहिम, के उससे उनका बोझ और तौक उतार दिए जो उनके ऊपर डाले हुए थे। कैसे? आप देखिए, सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इलाका कल्दान में नमरूद और बाबुल के मुजस्मे बनते थे, मुजस्मे बना करते थे, बादशाह के मुजस्मे नसब हुआ करते थे। और फिर इसके साथ साथ हिंदुस्तान के इलाका में राजा और देवताओं की उतार बनकर ज़मीन पर उतरा करते थे। और फिर सल्तनत रोम में पोप खुदा के फर्जंद का जानशीन हुआ करता था, उसकी कैफियत यूँ हुआ करती थी। और उसका जो आस्ताना होता था उसको मुकद्दस जगह समझा जाता था, और मुकद्दस जगह समझकर वहां पे बादशाह भी, वहां पे हुक्मरान भी वहां पे आकर सलातीन सारे के सारे सजदा रेज हुआ करते थे। ये दुनिया सारी की सारी इसी जिल्लत की ज़िंदगी गुजार रही थी और इसी जिल्लत और पस्ती का शिकार थी और इसी ग़ुलामी की असीर और शिकारी हुआ करती थी। जब रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी बना के भेजा, सारे के सारे कैसरो किस्ता के तख्तो तराज कर दिए गए, उनके तख्त को उल्ट दिया गया और पापाए रोम के मुकद्दस ऐवान की बुनियादें हिला दी गईं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत को आज़ादी राय दी, उनको हुर्रियत और इस्तिकलाल से नवाजा और शर्फ और एहतराम नफ्स से नवाजा, मुसावात दी, हुकूक दिए और मकसद हयात से उनको आगाह फरमाया। और यही वो वजह थी जिस हवाले से रब्बुल आलमीन ने कुरान में फरमाया है वयदउ अन्हुम इसरहुम वल अग़लाल अल्लती कानत अलैहिम, कि अल्लाह ताला ने उस नबी को इनमें मबऊस किया है जिस नबी ने आकर अपनी तालीमात रूहानिया के ज़रिए इनसे वो तमाम जाहिलियत के बोझ को, तौक को और ग़ुलामी के सारी जंजीरों को तोड़कर उनको दूर करके इनको हुर्रियत और आज़ादी अता फरमा दी। ये मेरे भाइयों, ये कोई थोड़ा एहसान नहीं है जो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के ज़रिए हुआ है। और फिर आप देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के अमली पहलुओं में सबसे पहली बात, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरापाए रहमत हैं। आपका ये उम्मत पर एहसान कि आप सरापाए रहमत, और जब ये बात की जाती है सरापाए रहमत हैं तो यकीनी बात है इसमें एहसान का जज्बा भी गालिब होता है, इसमें शफकत का जज्बा भी गालिब होता है, और इसमें तमाम की तमाम वो रअफत, वो महब्बत, वो उल्फत, वो लताफत, जो भी महब्बत और प्यार के हवाले से एक बुलंदी पे, पीक पे होनी चाहिए, वो उस रहमत के अंदर पिनहा होती है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, कि हमने आपको रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा है, तमाम इंसानों के लिए रहमत। और आपकी रहमत सिर्फ इंसानों के लिए नहीं, हैवानों के लिए भी, जानवरों के लिए भी, चिरिंद परिंद के लिए भी, तमाम के तमाम इंसानों के लिए। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरापाए रहमत बन के आए, और सरापाए रहमत बन के आए, ये आपका बहुत बड़ा एहसान है जो इस उम्मत पे है। और इस उम्मत ने अब उस शफकत, उस मवद्दत, उस रहमत, उस लताफत और उस प्यार का इजहार अपने उम्मती भाइयों के साथ करना है, बदकिस्मती से जो आज हमारे अंदर मादूम नज़र आ रहा है। हज़रात दी वक़ार, दूसरी बात, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुजस्माए रहमत हैं, और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम कैसे मुजस्माए रहमत थे? ज़ाती एतबार से भी ज़रिया रहमत,
ذاتی معاملات میں آپ لوگوں سے شفقت کرنے والے، دکھی انسانیت کی ہمدردی کرنے والے، مظلوموں کی فریاد رسی کرنے والے، مہمان نوازی کرنے والے، صدق و صفا اور شیریں اخلاق نبوت، یہ نبوت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا خاصہ تھا، اور یہ ایسے محبوب اوصاف تھے کہ انہی اوصاف کو مد نظر رکھتے ہوئے اللہ کریم نے قرآن کریم میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ صفت بیان کر دی کہ آپ کتنے نرم ہیں۔ قرآن کو سنیے، فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ، اللہ کی رحمت کی وجہ سے، لِنتَ لَهُمْ، آپ کے اندر جو نرمی آئی، آپ کے اندر جو لطافت آئی، اور آپ کے اندر جو شفقت کا جذبہ پیدا ہوا ہے، فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ، وہ اللہ کی رحمت کی وجہ سے ہوا، وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ، اور اگر آپ سخت دل ہوتے، شقی القلب ہوتے، اور آپ کے مزاج میں ترشی ہوتی، سخت مزاجی ہوتی، لن فضو من حولک، یہ تمام کے تمام لوگ آپ سے دور بھاگ جاتے، کبھی بھی آپ کے قریب نہ ٹھہرتے۔ میرے محترم بھائیو، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے جب نبوت سے سرفراز فرمایا اور اعلانیہ نبوت کا آغاز ہونے لگا، پہلی وحی نازل ہوئی، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربك الاکرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم، جب پہلی وحی سورہ علق کی ابتدائی پانچ آیات نازل ہوئی، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر پہنچے، گھر جا کر گھبراہٹ کے عالم میں پسینہ آپ کے اوپر جسم پر ظاہر ہو رہا ہے، اپنی زوجہ محترمہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے یہ سارے واقعے کا تذکرہ کرتے ہیں، سارا واقعہ سناتے ہیں، سیدہ کس زبان میں تسلی دیتی ہے، ابشر میرے سرتاج، خوش ہو جائیے، خوشخبری پا لیجیے، فواللہ لا یخزیک اللہ ابدا انک لتصل الرحم، آپ تو رشتہ داریوں کو ملاتے ہیں، وتحمل الکل، آپ تو ناداروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، اور پھر وہ تقسیم المعدوم، اور جن کے پاس کچھ نہیں ہوتا آپ ان کو کما کے دیتے ہیں، وہ تقر الضعیف، اور آپ مہمان نوازی کرتے ہیں، وہ تعین علی نوائب الحق، اور راہ حق میں پیش آنے والے مصیبت زدہ لوگوں کی آپ مدد کرتے ہیں، کلا لا یخزیک اللہ ابدا، جتنے اعلیٰ اوصاف اور اوصاف حمیدہ کے آپ مالک ہیں، لا یخزیک اللہ ابدا، اللہ تعالیٰ کبھی بھی آپ کو رسوا نہیں ہونے دے گا، آپ اعلیٰ کردار کے ہی مالک رہیں۔ میرے محترم بھائیو، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امت پہ یہ احسان کہ آپ نے جب وحی الہی کو وصول کیا، فرشتہ آیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پہلی وحی جو مشقت بھری داستان ہے، جو آپ نے اکثر علماء سے سنی ہے، سماعت فرمائی ہے، اور پھر آپ نے یہ جو پانچ کام سنے ہیں، رشتہ داریوں کو ملانا، مہمان نوازی کرنا، اور پھر ناداروں کا بوجھ اٹھانا، اور جن کے پاس کچھ نہیں ہے ان کو کما کے دینا، وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ الْحَقِّ، اور حق کے راستے میں پیش آنے والی مصیبتوں پر لوگوں کی مدد کرنا۔ میرے محترم بھائیو، یہ وہ پانچ چیزیں ہیں، سچی بات ہے، محدثین آج بھی لکھتے ہیں، آج بھی بیان کرتے ہیں،
उलमा आज भी लिखते हैं, आज भी बयान करते हैं कि ये पांच सिफात आप आज भी किसी किरदार के अंदर अपने अंदर ले आए, सारी ज़िंदगी इंशाल्लाह रुसवा नहीं होंगे, अल्लाह इज्जतें ही इज्जतें अता फरमाएंगे। यही वो पांच बातें थी कि जिन पांच बातों का आपने नबूवत से पहले भी ध्यान रखा और आपने अपनी शख्सियत और किरदार का हिस्सा बनाया है, यही पांच बातों को। और नबूवत मिल गई फिर भी यही पांच बातें आपने हमेशा अपने किरदार का हिस्सा बना के रखी। यही वजह थी कि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने आपने ऐलान नबूवत भी कर दिया और आपके बदतरीन से बदतर दुश्मन जो आपकी नबूवत को नहीं मानते थे, आपकी रिसालत को तो नहीं मानते थे लेकिन आपको सरापा रहमत ज़रूर समझते थे, आपको पैकरे सिद्क व सिफा ज़रूर समझते थे, आपको मुजस्मा सदाकत और दयानत ज़रूर समझते थे। आज मेरे भाइयों, आज इस किरदार की ज़रूरत है जो एहसान जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे ऊपर कर गए हैं, आज उस एहसान को अपने किरदार और अमल का हिस्सा बनाने की ज़रूरत है ताकि हमारे अंदर भी वो किरदार की वो शमा जले, हमारे किरदार से भी वो अक्कासी हो जो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ाती एतबार से आपने लोगों के सामने अपना किरदार पेश किया। एहसान अज़ीम देखिए, हम किसी के पास अगराई लेने चले जाएं, आगे से हमें झिड़क दें, हम अगली मर्तबा अब्बू को कहते हैं कि जी हमने पैसे नहीं लेने जाने, वो तो बंदा ही बड़ा करख्त है। अब एहसान मुस्तफ़ा देखिए, मक्का से आपने कितने साल तबलीग की, आपने देखा कि ये लोग इस काबिल शायद नहीं हैं कि आप मेरी बात को सुने, मैं और इलाके का इंतखाब करता हूँ। ताइफ के इलाका में चले गए और जाकर वहाँ पर अल्लाह का कुरान सुनाना चाहा और जो बदसलूकी हुई आपके पीछे बाजारी लड़कों को लगा दिया गया जिन्होंने आपके ऊपर संगबारी की, आपके पांव लहूलुहान हुए, हत्ता के आपके जूते खून की वजह से आपके पांव के साथ चिपक गए। जिब्रील आए, आके कहने लगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म दीजिए ताइफ की इस बस्ती को दो पहाड़ों में रखकर पीस दिया जाए। रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं नहीं, बल अर्जु अन युखरिज अल्लाह मिन असलाबिहिम मन याबुदुल्लाह वहदहु ला युशरिकु बिही शैयं। सही बुखारी की 3231 नंबर हदीस है, फरमाया नहीं, मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला इनकी आगे पुश्तों से ऐसे लोगों को पैदा कर देगा जो अल्लाह वहदहु ला शरीक होने की गवाही देंगे और उसकी गवाही भी देंगे और मेरे दीन के मुहाफिज भी बनेंगे। और तारीख ने फिर वो भी आलम देखा जब बनु सकीफ कबीला, ये वही बनु सकीफ कबीला है जिस बनु सकीफ कबीला से हज्जाज बिन यूसुफ का भी ताल्लुक़ है, तारीख में कोई उतनी उसकी अच्छी शोहरत नहीं है, 95 हिजरी में उसकी वफ़ात हुई है, गवर्नर था, कुरान करीम के हवाले से एक अजीम काम कर गया कि कुरान करीम पर एराब लगवा के चला गया। कुरान करीम पर जो आज हमें ज़बर ज़ेर और पेश नज़र आती है, इसको आगाज़ किया था हज्जाज बिन यूसुफ ने, अपने दौर में एराब लगवाए थे। और खलील नाहवी और अमर बिन आसिम नामी दो अशखास जो बड़े अरबी दान थे उनकी खिदमात हासिल की थी। और फिर फातेह सिंध मोहम्मद बिन कासिम रहमतुल्लाही अलैह जो ताबेई भी हैं, उसका ताल्लुक भी इसी कबीला बनू सकीफ से था जो ताइफ के इलाका में आबाद थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस चले, वादी नखला में पना ली, वहाँ पर ठहरे। ताइफ वालों ने आपका कुरान नहीं सुना, अल्लाह ने जिन्नों की एक जमात को आपके साथ लगा दिया जो आपके कुरान को सुनने के लिए बेताब थे। कुरान सुनते हैं और कुरान सुनकर अपनी कौम को जाके क्या बताते हैं।
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه من الحق وإلى طريق مستقيم. اے ہماری قوم، ہم نے آج ایک ایسا کلام سنا ہے جو مصدق لما بین یدیہ من الحق، جو اس سے قبل آنے والے کتابوں کی تصدیق کرتا ہے جو حق سے ہے اور سیدھے رستے کی طرف رہنمائی کرتا ہے. یا قومنا اجیبوا داعی اللہ وآمنوا به یغفر لکم من ذنوبکم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. اے ہماری قوم، اجیب داعی اللہ، اللہ کے داعی کی پکار کو قبول کر لو، وہ آمینو بھی اور اس پر ایمان لے او، یغفر لکم من ذنوبکم وہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا، وَيُجِرْكُم مِّنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ اور تمہیں عذاب علیم سے بچائے گا. حضرات، احسانات مصطفیٰ کا تذکرہ جاری ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، غزوہ احد کا موقع ہے اور احد کے موقع پر زخموں سے چور ہونے کے باوجود جب دشمن کے لیے بد دعا بھی کی جا سکتی تھی، صحابہ نے ہاتھ بھی اٹھا لیے تھے، لیکن آپ نے ان کے لیے کیا دعا کی؟ فرمایا، اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون، اللہ میری قوم کو ہدایت عطا فرما، اللہ ان کو ہدایت اور رشد عطا فرما، انہیں علم نہیں ہے کہ میں اللہ کا نبی ہوں، یہ مجھے حق کو نہیں سمجھتے، یہ میری نبوت کی صداقت کو نہیں جانتے، یہ میرے اوپر نازل ہونے والی کتاب کو نہیں جانتے، یہ میرے مشن اور دین اسلام کی شمع کو نہیں جانتے، اللہ انہیں سمجھ عطا فرما دے، انہوں علم نہیں ہے. اور یہ وہی نبی ہیں جس نبی نے اپنی اس امت پہ اتنا بڑا احسان کیا ہے کہ جب فتح مکہ ہوا ہے اور وہی لوگ جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ سے جاتے وقت بھی آپ کے خلاف جو سازشیں تھیں، سازشیں کیسے بنی وہ بھی قرآن سن لیجئے. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ واللہ خیر الماکرین. اس وقت کو یاد کرو جب اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگ آپ کے بارے میں مختلف قسم کی سازشیں کر رہے تھے، لیثبتوکم، تاکہ آپ کو قید کر دیں یا آپ کو جلا وطن کر دیں یا آپ کو قتل کر دیں. یہ عبداللہ بن جدعان کے گھر بیٹھ کر، یہ مختلف قسم کی، یہ دار الندوہ میں بیٹھ کر یہ مختلف قسم کی سازشوں میں مبتلا تھے کہ آپ کو قتل کر دیں، آپ کو جلا وطن کر دیں، آپ کو قید کر دیں. ادھر دار الندوہ میں ہونے والی یہ سازشیں عروج پر تھیں، اور اوپر عرش والا بیٹھا بھی منصوبہ بندی کر رہا تھا کہ میں نے اپنے محبوب پیغمبر جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے بچانا ہے. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے چلے گئے، ایک سال گزرا، دو گزرے، آٹھ سال گزرے، اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب مکہ کو فتح کرنے کے لیے رمضان المبارک 8 ہجری میں مکہ کو فتح کرنے کے لیے نکلتے ہیں، اور وہی لوگ جنہوں نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے مکہ میں رہنا دوبر کر دیا تھا، آج وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم فاتح مکہ بن کر
जाके बैतुल्ला के पास खड़ा है और ऐलान कर रहा है कि जो अबू सुफियान के घर चला जाता है उसको भी आज़ादी है, उससे भी कोई बदला नहीं लिया जाएगा। जो हकीम बिन हिजाम के घर चला जाए उसका घर भी पनाहगाह बना दिया गया, उसके ऊपर भी कोई जुर्म साबित नहीं होगा। जो अपने घर का दरवाज़ा बंद कर ले वो भी हमारी तरफ से मुआफ़ी शुदा है, जो बैतुल्ला में आकर पनाह ले ले वो भी मुआफ़ी शुदा है। सारा कुछ करने के बाद रिसालत माव सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला तफरीब अलैकुमुल यौम, ओ जाओ ओ अहले मक्का वालों, मक्का के बासियों, ओ तुमने तो मुझे यहाँ पे रहने नहीं दिया था, आज मोहम्मद यहाँ पे फातह बन के आया है, ला तफरीब अलैकुमुल यौम, तुमसे कोई बदला नहीं लिया जाएगा, इज़हबू वअंतुम तुलका, जाओ तुम आज़ाद हो, मोहम्मद तुमसे किसी बदले का मुतालबा नहीं करता। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेरे भाइयों एहसान है। फातह क्या करते हैं? फातह जब भी किसी मुल्क में दाखिल होते हैं, जब भी किसी रियासत में दाखिल होते हैं, तख्तो तराज कर देते हैं और वहाँ के बागात जला देते हैं, वहाँ की इमलाक को तहस नहस कर देते हैं। ये कैसा फातह है जो जाके लोगों के लिए माफ़ी का ऐलान कर रहा है, और ये कैसा फातह है जिसने अपने बदतरीन दुश्मन अबू सुफियान के घर को भी पनाहगाह करार दे दिया, वो कैसा फातह है जिसने हकीम बिन हिजाम के घर को भी पनाहगाह करार दे दिया, वो कैसा फातह है मेरे भाइयों, और जिसने लोगों के लिए आम ऐलान कर दिया, घरों में बैठे भी रहो मोहम्मद तब भी तुमसे बदला नहीं लेगा। ये फातह है मेरे भाइयों। इस नबी के एहसानात को देखिए, इस नबी के एहसानात को पहचानिए, जिसने फिर यहीं पे बस नहीं, जब इबादात की बारी आती है, इबादात की बारी आई, नमाजें लेने के लिए गए, मेराज का सफ़र हुआ तो क्या हुआ, 50 नमाजें मिली, मेरी उम्मत इतनी सकत नहीं रखती, अल्लाह जी इसको कम कर दीजिए, 40 कर दी, 30 कर दी, 20 कर दी, 10 कर दी, 5 कर दी। जब रोज़ा रखने की बारी आई, मेरी उम्मत जो है सफ़र में इसकी हैसियत और इस्तेतात नहीं रखती, अल्लाह ताला ने सफ़र से रोज़ा वैसे ही उसकी रुख्सत अता फरमा दी, नमाज की सफ़र के दौरान आदी कर दी, नमाज को कसर कर दिया। मेरे भाइयों कहाँ कहाँ पे इस नबी के एहसानात को ढूंढोगे? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसीलिए फरमाया है, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बअथ फीहिम रसूला, ये अल्लाह का एहसान है, उसने तुम्हारे अंदर ऐसा रसूल भेजा है, इसीलिए कहा अन्नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम, ये नबी मोमिनों से उनकी जानों से भी ज़्यादा हक रखता है। जहाँ पे मोहब्बत तुम अपने वालिदैन से जिताते हो, अपनी औलाद से जिताते हो, फरमाया ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्ब इलैही मिन वालिदिही व वलदिही वन्नास अजमईन, आपकी औलाद एक तरफ, वालिदैन एक तरफ, सारी दुनिया एक तरफ, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत एक तरफ, जब तक मोहब्बत मुस्तफ़ा इन सब से ज़्यादा नहीं होगी, एहसान का तकाजा कभी भी पूरा नहीं हो सकता। अल्लाह करीम हमें इन बातों को समझकर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।